तो आप सब देख सकते हैं ये आइकॉन बस का मैंने लिया है नया बस नॉइस का है और ये मेरे को 2000 का पड़ा है। ये बैटरी हेल्थ और ये सब काफ़ी फीचर्स ये नॉइस का वॉच है। ये देखो अनबॉक्सिंग का नाम देखो हरी ने भी कोलैबोरेशन किया है देखो और बहुत अच्छा वॉच है। देखते हैं चलो। ये बैटरी हेल्थ ब्लड मॉनिटर AI असिस्टेंट कैमरा कंट्रोल बैटरी हेल्थ विद गेम्स मॉनिटरिंग म्यूजिक कंट्रोल सब है इसमें। फिर इसका वॉच और चलो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। और ये इसका वॉच देखो अच्छा लगता है ब्लू कलर है इसका। ये देखो पीछे से और ये इसके साथ में चार्जिंग पोर्ट दिया गया है देखो स्टिकर से। और ये वॉच ये स्ट्रैप भी बहुत अच्छे और ये प्रीमियम फील भी बहुत देता है। ये प्रीमियम नॉइस का वॉच है बहुत बढ़िया है। चलो खोलते हैं और यहाँ पे नॉइस का लोगो आ चुका है आप देख सकते हो। और ये बहुत प्रीमियम फील दिखा है देखो ये मैसेज से और ये इफेक्ट इस टाइप का। और यहाँ पे क्लिक देख सकते हैं आप लोग बहुत सारे। और ये वॉच का एप्लीकेशन है जो स्कैन कर सकते। और ये आप सब देखते हैं सेटिंग है ये वो अलग अलग वॉलपेपर्स हैं। ये देखो मुझे ये अच्छा लगता है। और ये सेटिंग डायल राइट फेसिंग लिंक ब्राइटनेस अबाउट पावर ऑफ रीसेट रिस्टार्ट ये सब है सेटिंग में। और ये सोने का लाइट और ये ब्राइटनेस बढ़ाने का कंपनी का ये फाइंड माय मोबाइल से सेटिंग खुल गया फिर से। और देखते हैं और बंद करने का और इसे स्टार्ट करने का बंद करने का है। फिर ये स्टेप से ये सोने का बैटरी हेल्थ ऑक्सीजन रेट भी बताता है। और ये जब नकली है वो कभी कभी सच बताता है। चलो देखते हैं और ये बंद हो गया है तो देखते हैं फिर से। चलो जल्दी चलो। BPM बता रहा है हमारे हार्ट ब्रेक। चलो देखते हैं कितने है ये 73 आ गया है BPM और ये नकली है। और चलो और कुछ देखते हैं। और ये अलग अलग से देखो और ये स्पोर्ट्स है रनिंग वॉकिंग साइकिलिंग क्लाइंबिंग ये मैसेजेस है। और ये गेम्स भी हैं इसमें फ्लॉपी बर्ड ये भी अच्छी ही गेम है। स्कूल टाइम में खेल सकते हैं हम लोग। ये देखो और ये गया और ये हैमस्टर ये भी अच्छी ही गेम है। चलो देखते हैं मैं फ़ोन में खेला थे एक बार ये उसको मारने का है। चलो अब निकलते हैं अच्छी गेम है ये भी बुरी भी गेम नहीं है ये दोनों अच्छी गेम है। चलो देखते हैं और कुछ चलो स्टार्ट करते हैं। और ये देखो ये ब्रीथ है ब्रीथ है चेक कर सकते हैं AI वॉइस है। और ये भी तो चेक कर सकते हैं ऐसे फ़ोन कनेक्ट करने के बाद। और देखो अलग अलग ऐप से मैसेज भी ऐसे आते हैं। और देखो और ये अलार्म टाइम और ऐप और हमारा फ़ोन भी हो गया तो ढूंढ सकते हैं। देखो आप बाय चलो मिलते हैं।